अस्सलाम भाई, बिजी थे आप? मैं होगी बात। क्या हाल है भाई, तबीयत ठीक है भाई? लाहौर से बिलोंग करते हो आप? अच्छा यार, एक्चुअली ना मैं पिंडी से आया हूँ कल रात को ही। चल तो झूठा। मेरा ना पेट खराब हो गया है और डॉक्टर के पास गया था। उसने पूछा कि कल रात को क्या खाया था, मैं भूल गया मैंने क्या खाया था। अभी मैं पद मारता हूँ, आरे सुन के बता रहा है कि भाई मैंने क्या खाया था। ऐसा पॉसिबल हो सकता है? नहीं, ऐसे कैसे होता है यार? हो सकता है यार। तो मीठी मीठी आएगी समझो मैं मीठा खाया होगा, खट्टी खट्टी आएगी समझो मैं खट्टा। यार भाई इसमें क्या बात है? अगर नहीं मार जाते मेरी स्मेल से भैया, हल्की सी मारूंगा भाई। भैया यार आप हेल्प नहीं करा रहे। मैं आउट ऑफ सिटी से हूँ, आप भी आउट ऑफ सिटी से हैं। आप मेरी हेल्प नहीं करना चाह रहे यार। हेल्प मांग रहे हैं, हेल्प मांग रहे हैं यार। आप हंस रहे यार, मुझसे से हंसी जा रहे हो यार, ये कोई बात है करने वाली यार। मेरे मेरे मुझे याद होता है मैं आपके पास क्या लेने आता यार। अभी से 5 मिनट वेट करें, अब अभी मारता हूँ, अभी पेट खराब हुआ है। माइंड कर गए यार आप। अच्छा भाई वो सामने कैमरा है वो भाई। भाईजान क्या हाल है भाईजान? ये ठीक है सर, ये ठीक है। यार आपके पीछे वहां से आता हूँ जरा यार। लौट के आओ। कहाँ के हो? गिलगित के? गिलगित बल्तिस्तान शीना। ओके डन। यार वो ना मैं पिंडी से हूँ। तो एक्चुअली पता क्या हुआ, कल रात को मैं आया हूँ। तो मुझे ना समझ नहीं आ रही कि मैं कल रात को क्या खाया, मैं भूल गया हूँ। मैं कहना फूसी मारता हूँ, उन्हें बताना कि भाईजान कि मैंने क्या खाया। ऐसे हो सकता है? मैं पग मारता हूँ तो आप सुन के बता दोगे भाईजान आप मैंने क्या खाया। क्या बताया क्या खाया? मैं भी मारता हूँ पग, फिर आने बताना है भाई मैंने क्या खाया। आपको मीठी मीठी आएगी तो ताजा मीठा खाया, खट्टी खट्टी आएगी आने समझ लेना भाई चटपटा खाया मैंने। हंस रहे यार यार, मेरा पेट खराब हो गया। मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि भाई मैंने क्या खाया जिसकी वजह से पेट खराब, मैं भूल गया हूँ। ये बड़ा बहुत बड़ा मसला हो गया। तो डॉक्टर के पास जाके करो तो वो बताएगा। उसने मुझे यही पूछा है, उसने मुझे यही पूछा है कि भाई क्या खाया, मुझे याद नहीं है मैंने क्या खाया। चल मुझे किसी झूठा। ने कहा बोलना था ना आप, मुझे सूंघ किसी के ने देखो कहा दोनों में मुझे क्या किसी था। ने कहा भाई उस बंदे के पास जाओ जो के स्मेल सूंघ के बताए। यार गालियां दे रहे हो यार आप शीना में। नहीं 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 शीना में गालियां दे रहे हो यार आप लोग। नहीं, वो बात नहीं है। यार फिर उधर इधर किसी और के पास जाओ, मैं पता नहीं, है। अब अभी मार देता हूँ मैं पार्टी, उसका मसला नहीं है, वो भी आ जाएगा। क्यों पेट मारते हो खराब है आप? मेरा। हम पागल है तेरा, वो सुन के हम आपको बताएंगे। यार बता दे और इसके यार। पास जाओ डॉक्टर मैं अच्छा मालूम। मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। वो सामने कैमरा लगा, हम मजाक कर रहे हैं यार आपके साथ। मजा क्या हालत है? ठीक है भैया, लोड क्यों? कहाँ के आप? राजेपुर? यार राजेपुर के बकरे बड़े मशहूर है यार। यार मैं खुद पिंडी से हूँ, राजा जी। ठीक है ना यार। कल रात को मैं आया हूँ यहाँ लोगों पे। तो मेरा पेट खराब हो गया, डॉक्टर के पास गया हूँ, उसने पूछा कि भाई क्या खाया। एक्चुअली मुझे याद ही नहीं है मैंने क्या खाया क्या नहीं खाया। बस आपने फेवर करनी है, मैं अभी पद मारूंगा, उन्हें बताना कि भाई मैंने क्या खाया था। आपको थोड़ी स्मेल तो आ ही जाएगी। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। क्या वैसे मुमकिन हो सकता है? आप बताओ। तो आपको फ्रेगनेंस का आइडिया नहीं है? नहीं है यार। भाई सीन कुछ इस तरह है कि मैंने बोला मेरा पेट खराब है। डॉक्टर के पास गया हूँ, मैंने उससे पूछा कि भाई मेरा पेट खराब है। उसने भाई पूछा कि आपने क्या खाया। मुझे याद ही नहीं कर रहा कि मैंने क्या खाया। मैंने कहा मैं अभी पार्टी मारता हूँ, आप बता देना कि भाई मैंने क्या खाया। क्या हुआ भाई? यार आप हेल्प नहीं करना चाह रहे यार, इतने प्यारे एरिया से यार, राजनपुर एरिया से है यार। हंसी जा रहे। मैं पद मारूंगा, आपने बस ये एज्यूम करना है कि मैंने क्या खाया, खट्टा खाया था मीठा खाया जिसमें मेरा पेट खराब हुआ भाई। क्या खाया क्या नहीं। मुझे याद होता मैं आपके पास आता। ये आपको पता क्या चले यार ठीक है भाई। वो भाई वीडियो बना रहे हैं, हम प्रैंक वीडियो बनाते हैं भाई। पंचायत क्या हाल है? तू ये पूछता है। पठान लग रहे हैं यार, वो पठान। और क्या चीज ठीक है। मैं ना पिंडी से बिलोंग करता हूँ। तो कल रात ही मैं आया हूँ ना इधर लाहौर में। तो ट्रैवल किया, पेट में दर्द शुरू हो गया। मैं डॉक्टर के पास गया, उसने बोला कि भाई रात को क्या खाया।
तो मुझे पता ही नहीं है मैंने रात को क्या खाया। अभी मैं पद मारता हूँ तो आदमी बस उनका बताना कि मैंने क्या खाया, ऐसा मुमकिन हो सकता है? यार वो आलू बताना खट्टा है मीठा, उसके हाथ से मैं खुद ही आइडिया लगाऊंगा मैं खट्टी चीज खाई है या मीठी चीज खाई है। मुश्किल है क्यों यार, अभी मार दूंगा। आपको आइडिया नहीं है कि अच्छी खुशबू कैसी होती है? इतनी बुरी नहीं होगी यार, छोटा है पेट है इतना आइडिया। यार नहीं यार ऐसे ना करो यार, आप मेरी मदद भी करना चाह रहे यार। डॉक्टर को खुद बोलो। नहीं नहीं उसने मुझे पूछा ना कि भैया ने खाया क्या, मुझे याद था मैं उसको बताना था। कहता जा पहले पूछ के यार, या फिर उसी रेस्टोरेंट में जहाँ खाया था वो रास्ते में मैंने खाया, मैंने पता नहीं क्या खाया, चटपटा खाया, नमकीन खाया, मीठा खाया। वो अभी आ जाएगी यार, अभी बस आपने ये फील करना है कि भाई कैसा मीठा खाया, आ जाएगी, उल्टी आ जाएगी। अच्छा यार उस साथ हम वीडियो बना रहे हैं, हम प्रैंक करते हैं यार छोटा सा। अरे डायरेक्टर साहब कुछ तो बोलिए। बैकअप